बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जमशेद है और मैं लाइन नंबर 7 पेशावर रोड रावलपिंडी का रहने वाला हूँ। वहीं से मैं डॉक्टर साहब के पास इलाज के लिए आया हूँ और ये मुझे शियाटिका की तकलीफ़ जो है ये पिछले 2 माह से थी और मैंने सीधा इन्हीं के पास आया हूँ क्योंकि और कहीं से मैंने पहले इलाज नहीं कराया, इसीलिए कि वो कहीं गलत जगह में नहीं फंस जाऊँ। इनका यही था कहना बगैर दवाइयों के इलाज करते हैं और मैं इनके पास आया हूँ। मैंने इलाज करवाया और कामयाब हुआ यहाँ और बहुत अच्छा है इनके पास इलाज। और मैं मशवरा यही देता हूँ कि डॉक्टर या सर्जरी या उनके पास जाने से पहले यहाँ ज़रूर आप चेक करें और आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होगा।